अगर किसी बाइक का 80 से 85 हज़ार का बजट है तो ये 86,000 की ये बिल्ड है, तो इस 80 से 85 हज़ार में इस तरह की आपकी बिल्ड बन सकती है। तो इसमें सबसे पहले केस आप देख लें, ये थंडर का है, एक्स स्टार मॉडल है, जिसमें 3 फ़ैन ARGB मिलते हैं, 2 आगे और 1 बैक पे। मदरबोर्ड इसके अंदर जो है H410 लगा है, H110 सॉरी लगा है, जो कि 6-7 जनरेशन का मदरबोर्ड है। और प्रोसेसर इसमें i5 6 जनरेशन लगा है। 16 GB सिंपल रैम लगी हुई है और इसमें 128 GB की एक SSD भी लगी है। उसके बाद जो इसमें पावर सप्लाई कूगर की 500 वाट की हमने लगाई है। और ग्राफिक कार्ड जो है वो XFX RX 598 GB वाला ग्राफिक कार्ड लगा है। तो ये टोटल बिल्ड जो है 86,000 यानी 86,000 की बनी है। तो हमारा कॉन्टैक्ट नंबर आपको स्क्रीन पे मिल जाएगा। अगर आप भी इस तरह की बिल्ड करवाना चाहते हैं हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। लाहौर ऑफिस सेंटर में हमारी शॉप है।